का तुम यहाँ वहाँ भ्रमण कर रहे हैं। साथ ही बादलों की गर्जना कितनी सुहावनी लगती है। लक्ष्मण देखो तो बिजली को क्या चमक चमक छिप जाती है। देखिए करारी गुरु को यह पर्वत कैसे सहने हैं। दुष्टों की वाणी सुनकर सज्जन गए चुप रहते हैं। उमड़ी छोटी छोटी नदियां वर्षा का जल आ जाने पर जैसे ओछे बौराते हैं। थोड़ी सी वर्षा आने पर जब सिमट सिमट कर जंगल में तारों में भटा जाता है। जैसे सज्जन बुद्धिमान पुरुष गुण संग्रह करता जाता है। वर्षा के आते ही किसान खेतों के लिए लड़ाते हैं। जैसे सज्जन अपने में से दुर्जन दुष्कर्म हटाते हैं। हे भाई लक्ष्मण, वर्षा ऋतु भी बीत चुकी है और परम पावन परम सुहावन शरद ऋतु का आगमन है। हे भाई, रंग बिरंगे फूल तो ऐसे सुशोभित हो गए हैं जैसे कि वर्षा ऋतु के बुढ़ापा को सूचित करता है। हे भाई, अगस्त के उदय होते ही मार्गदर्शन इस प्रकार से गए हैं जैसे लोग को संतोष कर लेता है। नदियों और पहाड़ों का जल तो ऐसे निर्मल हो गए थे जैसे कि संतों का हृदय निर्मल हो जाता है। शरद ऋतु को जानकर खंजन पक्षी ऐसी शोभायमान हो रहे थे जैसे कि समय को पाकर उनमें शोभायमान हो जाता है। किंतु हे भाई लक्ष्मण, सीते की सुधि मुझे अब तक नहीं मिला। हे भाई, यदि उस सीते का इस तीनों लोक में भी कहीं भी मुझे पता चल जाए तो महाकाल भी हो तो मैं उससे दर्शन ला सकता हूँ। उस सुग्रीव को तो देखो, राजपाट पाकर भूल चुका है। अब मुझे ऐसा सोचने के लिए विवश कर रहा है कि जिस बाण से मैंने बाली को मारा है अब उसी बाण से उस दुष्ट को भी मारूंगा। हे लक्ष्मण, वर्षा बीत गई, अब शुद्ध शरद ऋतु आई है। मैं बड़ा भागा हूँ, अब तक कुछ नहीं पाई है। कभी पति का मुझे भरोसा था, वह भी तो मुझसे दूर हुआ। माया के महातरंगों से वचनों का मेरा दूर हुआ। भाई है सच्ची बात नहीं, पदवी सब कुछ कर सकता है। तुम प्रेम नहीं तो इसमें जब सब दौलत की खूबी है। धिक्कार में ऐसी दौलत पर जो दुर्जन कर दे सज्जन को। लानत में ऐसे ऐश्वर्य पर जो मिट्टी कर दे जीवन को। भरपूर शिक्षा दूंगा उसे जो राजा बनकर बैठा है। सब गर्व मिटा दूंगा उसका जो झूठा बनकर बैठा है। यदि मैं आपकी आज्ञा पाऊं तो मैं अभी पापा को जाता हूँ। रघुपति करुणाती भय